तो दोस्तों क्या हाल चाल। जो आप ये वीडियो में चिड़िया देख रहे हैं जो पेड़ के ऊपर बैठी है, यह चिड़िया कोई आम चिड़िया नहीं। ये चिड़िया शेर के दांतों में से मांस निकाल कर खाती है। जब शेर शिकार करता है तो उसे खाता है। खाने के थोड़ी देर बाद वो आराम करने जाता है। जब वह मांस खाता है तो उसके दांतों में कुछ मांस फंस जाता है, तो वह आराम करने के लिए जाता है। तो वह मुंह खोल कर ही आराम करता है। उस समय चिड़िया उसके मुंह पर बैठकर उसके दांतों में से मांस को निकाल लेती है। तो ये जानकारी कैसी लगी आपको?